Inserting cells. What is the menu command for inserting cells? Insert menu, cells option. Insert menu, cells option. Okay, what are the four options in the insert cell dialog box? Shift cell up bhi ho jayega, jahan insert karna hai, aapka cell up jayega. Either down or right. ये नहीं कि शिफ्ट सेल अप की ऑप्शन राइट की दी है तो जो मर्जी चारों ऑप्शंस लगा दो. शिफ्ट सेल्स या तो जहां इंसर्शन की है डाउन आएगा या राइट जाएगा एंटायर रो एंड एंटायर कॉलम. दीज आर द ऑप्शंस फॉर Insert cells dialog box. Insert cells dialog box. Insert cell dialog box की ऑप्शन और कैसे आती है? Right click on the cell. Right click on the cell. You will get the option for insert cells dialog. Insert option. Insert के आगे आपके पास further options आएंगी. How will you insert a single row? Select the row or place your cursor in a cell above which you want to insert a row. Aapki row jo insert hogi, that will be above the selected row. That will be above the selected row. Okay, and column will be inserted towards which side? Left side. Column will be inserted towards the left side of the selected cell. जिस भी सेल पे क्लिक किया है आपका सेल, सपोज मैंने यहाँ पे कुछ वैल्यूज एंटर की है. इफ आई क्लिक ऑन इंसर्ट मेन्यू रोज ऑप्शन, इट विल इंसर्ट द रो अबव. इंसर्ट मेन्यू कॉलम ऑप्शन, इट विल इंसर्ट द कॉलम टूवर्ड्स लेफ्ट. एंड राइट क्लिक, insert option is there. When you click on insert option, it will open the insert cells dialog box. Insert menu, cells option, right click, insert option. This will also open insert cell dialog box. And shortcut key for insert cells dialog box, कंट्रोल प्लस. ठीक है, कंट्रोल प्लस प्लस लिखा हुआ बुक में, उसका मतलब जैसे हम कंट्रोल प्लस एस लिखते हैं, दैट मींस कंट्रोल और एस को प्रेस करो. सिमिलरली कंट्रोल प्लस प्लस मींस कंट्रोल एंड प्लस साइन. ठीक है, कंट्रोल एंड प्लस साइन, इसलिए वहां पे डबल प्लस है. हाउ टू इंसर्ट मल्टीपल रोज, हाउ टू इंसर्ट मल्टीपल रोज. Select as many rows as you want to insert. ठीक है, चाहे वो complete row insert करे, चाहे वो single columns की वजह से यहाँ पे insert करे. Suppose मैंने ये दो cell insert किए, then if I click on insert menu rows option, insert menu rows option, it will insert two rows. If I select two columns, मैंने ये column select किया, then I click on insert menu columns option, it will insert two columns towards the left side. How to select non-adjacent rows or non-adjacent cells? By pressing the control key and click on the as many rows or as many columns or as many cells or a range also. पार्शियल कहीं भी क्लिक करेंगे कंट्रोल की प्रेस करके या माउस को ड्रैग करेंगे, दैट सेल और दैट कॉलम विल बी सेलेक्टेड बाय प्रेसिंग कंट्रोल की. ओके, मेन्यू कमांड फॉर इंसर्टिंग रोज, इंसर्ट मेन्यू रोज ऑप्शन. एंड फॉर इंसर्टिंग कॉलम, इंसर्ट मेन्यू कॉलम्स ऑप्शन. Similarly, how will you delete a row or a column, or how will you delete a cell? Edit menu, delete cells option.
edit menu, delete cells option. Again, it will give you delete cell dialog box. Edit menu, delete cells option. It will open a delete cells dialog box and four options is the opposite aayega. Okay, shift cells up, shift cells left, delete row entire, delete entire column, delete entire row. Options of delete cells dialog box, shift cell up, shift cell left, delete entire row. वहां पे सिर्फ entire column, entire row है. यहाँ पे पूरा आएगा delete entire row, delete entire column. और delete cell option, delete cells dialog box की option और delete dialog box की option अलग अलग है. Mind it. Delete dialog box की options कल करवाई थी. Delete all text, formulas, date and time, numbers, formats. ठीक है, वो अलग ऑप्शन है. डिलीट सेल्स की ऑप्शन अलग है. ओके, हाँ जी, अदर मेथड टू डिलीट अ कॉलम, डिलीट द एंटायर कॉलम. एक तो हो गया डिलीट सेल्स में गए, वहां पे जाके चूज करेंगे डिलीट एंटायर कॉलम. सेलेक्ट द कॉलम, राइट क्लिक ऑन इट एंड चूज डिलीट कॉलम ऑप्शन. अगर राइट क्लिक किसी एक सिंगल सेल पे राइट क्लिक करेंगे तो डिलीट कॉलम की ऑप्शन नहीं आएगी, सिर्फ डिलीट ऑप्शन आएगी. एंड डिलीट ऑप्शन विल ओपन डिलीट सेल्स डायलॉग बॉक्स. ठीक है, या एडिट मेन्यू में डिलीट सेल्स डायलॉग बॉक्स. Okay, but if you want to have select the complete column by clicking on the column name, right click, choose delete columns option. Delete key press करेंगे तो सिर्फ content delete होगा, वो भी अपने आप नहीं होगा, आपका delete वो dialog box open होगा, नहीं होगी, delete से नहीं होगी. Similarly, select the row, entire row by clicking on the row number and then click on delete rows option. Delete rows option. Clear? Okay. Next is your functions. What do you mean by functions? Predefined formulas to perform calculations. Predefined formulas for calculate, for performing the calculations. Okay. What are the parts of the function? Arguments and structure. Equal to sign, function name, arguments. Arguments क्या होते हैं? Which we pass to the function for calculation. The values which we pass to the function for calculation. ठीक है? Is equal to function name, arguments. Arguments can be values, numbers, ranges, cell references, single reference, multiple reference, depend on the function, jo aapka syntax of that particular function. So what are arguments? Arguments are the values which are passed to the function for doing the calculations. Structure of the function begins with is equal to sign, function name, followed by opening and closing parenthesis. Parenthesis means round brackets in which arguments are passed. Parenthesis means brackets. Okay, common functions that we had already done: sum, max, min. Okay, count, average, min a. Now sum, to calculate the sum of all the values which are passed. Average, to calculate the average of the numbers which are passed as argument, whether it is a range or whether it is comma ke sath hum alag alag numbers de rahe hain ya alag alag cell reference de rahe hain, whatever values are passed in parenthesis
it will calculate the average of that. Then max, calculate the maximum number given in range. Count the number of cells having the numerical values. Count the number of cells having numerical values, not the text values. ठीक है, count the number of cells having numerical values. ओके, अगर इस आर्ग्यूमेंट में अगर हम ट्रू और फॉल्स एंटर करते हैं तो ट्रू का वन, फॉल्स इज कंसिडर्ड एज जीरो एंड दैट इज कंसिडर्ड एज न्यूमेरिकल वैल्यू. ट्रू का वन, फॉल्स का जीरो. आर्ग्यूमेंट्स दैट आर नंबर्स, ठीक है, इट विल हैव द आर्ग्यूमेंट्स दैट आर नंबर्स, डेट्स, इंटरनली डेट्स आर ट्रांसलेटेड इन टू नंबर्स, लॉजिकल वैल्यूज दैट इज ट्रू और फॉल्स. True is internally considered as 1, false is considered as 0. So, अगर आपकी इस रेंज में अगर कोई बुलियन वैल्यू है, ट्रू या फॉल्स लिखा है, तो दैट विल बी काउंटेड एज न्यूमेरिकल वैल्यू. ठीक है, आपको आउटपुट आती है ना, आपकी पिछली बार भी इसी में प्रॉब्लम हुई थी एक आउटपुट में, जब हमने ट्रू और फॉल्स बीच में दिया था और उसमें आपको न्यूमेरिकल वैल्यू कंसिडर करना था और आपका एक नंबर कम होना, ज्यादा होना था. ठीक है, तो काउंट विल कंसिडर द एंट्रीज विच आर हैविंग द न्यूमेरिकल वैल्यूज एंड इट विल इग्नोर आर टेक्स्ट एंट्रीज आर इग्नोर्ड इफ द टेक्स्ट एंट्री कंटेन्स एनी नंबर्स 5 इन अ सेल देन इट इज अ टेक्स्ट एंट्री इट विल बी अ विद अ न्यूमेरिकल वैल्यू एंड इट विल बी इग्नोर्ड इन काउंट. काउंट वैल्यू टेक्स्ट में कुछ भी इग्नोर हो जाएगा. बिल्कुल होंगे. काउंट ए, काउंट ए, इट विल काउंट ऑल द काइंड ऑफ वैल्यूज, दैट मींस फिल्ड सेल्स काउंट करने हैं. आपकी रेंज में जो रेंज आपने एज एन आर्ग्यूमेंट प्रोवाइड की है, उस रेंज में कितने सेल्स हैं जिनमें एंट्रीज हुई हुई, फिल्ड है, चाहे वो नंबर है, चाहे वो टेक्स्ट है, चाहे वो डेट है, चाहे वो कोई और तरह की वैल्यू है, एवरी काइंड ऑफ वैल्यू विल बी कैलकुलेटेड एंड इट विल बी काउंट द नंबर ऑफ एंट्रीज, एवरी काइंड ऑफ एंट्री. अगर काउंट है ओनली न्यूमेरिकल वैल्यूज, काउंट ए है ऑल द वैल्यूज इंक्लूडिंग अल्फाबेट्स. काउंट ए में टेक्स्ट वैल्यूज भी इंक्लूड होंगी, तभी तो डिफरेंस है दोनों में. मैक्स, मैक्स फंक्शन विल कैलकुलेट द मैक्सिमम वैल्यू गिवन इन द रेंज एंड मैक्स ए इट विल इन रिजर्व मैक्सिमम of the list of arguments including the text and logical entries. Text and logical entries. Logical entries means true or false, 0, 1, that is also considered. ठीक है, only numericals and logical values max में consider होंगी. मैक्स आर्ग्यूमेंट्स में जो मैक्स ए है दैट विल इंक्लूड टेक्स्ट वैल्यूज ऑल्सो एंड टेक्स्ट वैल्यू इज कंसिडर्ड एज जीरो. टेक्स्ट वैल्यू इज कंसिडर्ड एज जीरो, चाहे वो उसे अपने आर्ग्यूमेंट में काउंट करने के लिए इंक्लूड कर रहा है बट उसका वैल्यू जीरो है तो इट विल नॉट बी कंसिडर्ड. हाँ, अगर माइनस वैल्यूज दी हुई है और बीच में टेक्स्ट वैल्यू है देन इट विल बी कंसिडर्ड एज मैक्सिमम. ठीक है, इफ योर रेंज इज हैविंग ऑल द नेगेटिव वैल्यूज एंड वन और टू टेक्स्ट वैल्यूज आर देयर देन टेक्स्ट वैल्यू इज कंसिडर्ड एज जीरो, दैट विल बी द मैक्सिमम वैल्यू आउट ऑफ नेगेटिव. ठीक है, क्लियर. तो मैक्स ए इट विल रिटर्न, मीनिंग अंडरस्टैंड करना जरूरी है बिकॉज अगर आपको पेपर में या कहीं पर आर्ग्यूमेंट्स में नेगेटिव वैल्यूज है देन क्या करोगे. ठीक है, देन जीरो इज कंसिडर्ड. अदरवाइज पॉजिटिव वैल्यूज है तो ठीक है, टेक्स्ट वैल्यू इज कंसिडर्ड एज जीरो देन इट इज नॉट मैक्सिमम, तो आपको बाकी के वैल्यूज ही कंसिडर करनी है, उसी में से फाइंड आउट करना है. ओके, मेन वैल्यू, स्मॉलेस्ट नंबर इन द गिवन सेट ऑफ वैल्यूज, स्मॉलेस्ट नंबर इन द गिवन सेट ऑफ वैल्यूज एंड मेन ए Min A, it will include all the values.
मिनिमम फाइंड आउट करने के लिए. तो दैट मीन्स टेक्स्ट वैल्यू इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन दिस. टेक्स्ट वैल्यू इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन दिस. तो टेक्स्ट वैल्यू इज इवेल्युएटेड एज जीरो, तो दैट विल बी द मिनिमम. हाँ, अगर नेगेटिव वैल्यूज है देन इट विल बी अ डिफरेंट केस. इफ द नेगेटिव वैल्यूज आर ऑल्सो इंक्लूडेड देन इट विल बी अ डिफरेंट केस. मिन फंक्शन विल हैव ऑल द न्यूमेरिकल एज वेल एज लॉजिकल वैल्यूज. मिन ए विल हैव ऑल द न्यूमेरिकल लॉजिकल एंड टेक्स्ट वैल्यूज ऑल वैल्यूज. ठीक है, मिन ए विल हैव द ऑल द न्यूमेरिक ऑल टाइम काइंड ऑफ वैल्यूज. क्लियर. इफ फंक्शन, what is the if function use of? return true or false also evaluate karega. true hai to it will return one kind of value and agar false hai to returns other kind of value. so that means if function will return one of the two values depending on the result of a condition. if function use bhi likhna aana chahiye. what is the use of if function? It will return one of the two values depending on the condition, result of the condition. What is the syntax of if function? What is the syntax of if function? Is equal to if test condition, ठीक है, test condition, then value if condition is true and value if condition is false. Value for true result and value for false result. Clear? Value for true result and value for false result. Countif. Countif. Countif का यूज, टू काउंट द नंबर ऑफ एंट्रीज, है ना. काउंट फंक्शन विल काउंट द नंबर ऑफ एंट्रीज, न्यूमेरिकल एंट्रीज. काउंट ए विल काउंट ऑल काइंड ऑफ न्यूमेरिकल एंट्रीज. नाउ इट विल काउंट द नंबर ऑफ एंट्रीज डिपेंडिंग ऑन अ कंडीशन. काउंट द नंबर ऑफ एंट्रीज दैट विल सेटिस्फाई द गिवन कंडीशन. ठीक है, दैट विल सेटिस्फाई द गिवन कंडीशन. ओके, गिव मी द आउटपुट्स नाउ. ठीक है, फॉर्मूलाज लिखने हैं और आउटपुट्स देनी है आपने. टेक आउट योर रफ नोटबुक्स. मैं अभी फंक्शंस प्रैक्टिकली करके देख रहे हैं. ओके, स्टार्ट कर रहे हैं. हाउ मेनी सेल्स के साथ, हाउ मेनी सेल्स आर देयर इन रेंज A7 टू D10? हाउ मेनी सेल्स आर देयर इन द रेंज A7 टू D10? काउंट करो, कितने? 16. काउंट करो, 7, 8, 9, 10. ए बी सी डी. ठीक है, कितने हो गए? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. कैसे काउंट किए? काउंट A, B, C, D. Four columns. 7, 8, 9, 10. Four rows. So 4 into 4, 16. ठीक है? Then again,
How many cells are there in the range B15 to E20? B15 to E20. हाँ जी जसकीरत, कोई नहीं बोलेगा, जसकीरत बताओ. How many columns are there? कितने? 24. B, C, D, E. 4, 4 columns. Then 15, 16, 17, 18, 19, 20. How many rows? 6 rows. So total number of cells? 24. ठीक है? क्लियर है? नंबर ऑफ सेल्स काउंट करने आ गए. ओके, हाउ मेनी सेल्स आर देयर इन द रेंज. हां जी ऑनलाइन स्टूडेंट्स, आर यू नोटिंग डाउन? यस जसलीन, दलजीत, आर्यन, प्रमीत. हां जी, हाउ मेनी सेल्स आर देयर इन द रेंज E10 to G12. EFG, 3 columns, 10, 11, 12. कितने columns? कितनी rows? तो 6 कैसे हो गए? 9 cells. 6 कैसे हो गए? 9. आप column count कर लो, EFG. Rough पे draw करके देख लो. 10, 11, 12. काउंट करो. रफ में ड्रॉ कर लो, नहीं काउंट होते थे ऐसे तो. जितने कॉलम्स दिए हैं ई एफ जी, 10, 11, 12. काउंट करो. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ओके, व्हाट विल बी द रेंज? व्हाट विल बी द रेंज formed by fifteenth column, second row and 20th column, fourth row. 15th column, सेकेंड रो. जस्ट कीरत काउंट करो, ए बी सी डी 15 तक देखो कौन सा अल्फाबेट आ रहा है. जस्ट अ मिनट. यस अखिलेश, काउंट करो जल्दी से. 15 अल्फाबेट कौन सा है? ओ, ठीक है. ओके, 15 कॉलम ओ, एम ओ 2 2 टी 4. 20th कॉलम कौन सा है? काउंट करो, उसको काउंट करने दो. पेपर में उसने खुद काउंट करना है, वहां पे किसी ने बताना नहीं आके. काउंट करो, 20th रो कौन सी आ रही है? 20th कॉलम कौन सा आ रहा है? ABCD आती है ना, लिख लो पूरी. मैम T4. अगर इसमें गलती नहीं होनी चाहिए. हाँ जी, 20th अल्फाबेट कौन सा है? T. कॉलम रो नंबर, ठीक है. व्हाट विल बी द सेल रेफरेंस एट 27th कॉलम एंड 10th रो? 27th कॉलम एंड 10th रो. 26 अल्फाबेट्स जेड तक खत्म हो गए, 27th क्या आएगा? डबल ए. 27 ऑनवर्ड्स कैसे काउंट होने हैं कॉलम नेम? A, A, B, A, C, A, D. तो दैट मींस आप 26 से आगे काउंट करना दोबारा स्टार्ट करोगे. A, B, C, D और साथ में एक अल्फाबेट ऐड हो जाएगा A. आफ्टर 52 B, A, B, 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 C. अगेन A, B, C, D, A to Z with B अल्फाबेट. ठीक है, तो अगर मैंने बोला 27th कॉलम,
26 alphabet Z तक finish, 27th will be AA. Row is 10. ठीक है, क्लियर है, नोट किया है, रफ कॉपी पे नोट करो, रिवीजन करनी बाद में घर जाके करो काउंट. बोर्ड के एग्जाम में आ भी सकता है, कोई कुछ नहीं कह सकता, आ भी सकता है. तो 26 प्लस 26 करते जाओ, 26 अल्फाबेट्स हो गए आपके A टू Z. 26 then 27 to 52 तक आपके हो गए A to Z. ठीक है, 52 plus 26 78 हो गया, 79 से स्टार्ट होगा BA to BZ. ठीक है, उसमें 26 ऐड कर लो. ठीक है, तो उसके आगे काउंट होने स्टार्ट करोगे. हाँ, तो 78 वाले में आ जाएगा. 78 प्लस 26, 78 प्लस 26 104. ठीक है, तो आपका क्या आएगा, सी ए, हाँ सी ए, देन रो नंबर. चलो, ये आपका 1 टू 26 आ गया, ये 27 टू 52, ये 53 टू ये आ जाएगा, देन 79 टू 104. क्लियर? सो वी विल कंटिन्यू विद दीज फॉर्मूलाज टुमारो आल्सो. बी ऑन टाइम, डोंट ज्वाइन द क्लास लेट. आप लोग बहुत लेट ज्वाइन करते हो क्लास.